अरे चुटकी बेटा, मैंने तेरे बाल को बांध दिया दादी, क्या आप मुझे 20 रुपए दे सकती हो? अरे हाँ हाँ, तू रोज रोज पैसे मांगती है, पर चल कोई बात नहीं, तू मेरी लाडली पोती है, ये ले 20 रुपए। ठीक है, मैं जल्दी से दुकान पे जाता हूँ यार, गर्मी बहुत होने लगी, चलो पंखा चला लेती हूँ। अरे चलो ये वाली आइसक्रीम खा के देखती हूँ, न्योम न्योम न्योम, ये तो बहुत ही ज्यादा ठंडी लग रही है। अरे दीदी, आप सारा दिन आइसक्रीम खाते रहते हो, मेरे को भी क्या आइसक्रीम दे सकते हो? अभी अभी देती हूँ, चलो ये पहले चिकन स्टिक खा के देख लेती हूँ, न्योम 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 न्योम। अरे ये तो सिर्फ 15 ही रुपये है, क्या ये मैं तुम्हें नहीं दे सकती? अरे नहीं, और पैसे लाओ, जब तुम्हारी वीडियो को सबने लाइक सब्सक्राइब कर दिया तो मैं तुम्हें आइसक्रीम दे सकती हूँ। अच्छा अच्छा ठीक है, ये लो, मैं तुम्हें ये वाली आइसक्रीम, पहले मैं थोड़ा खा लेती हूँ। ये ले, तुम्हारी आइसक्रीम मिल गई। हाँ हाँ ठीक है आंटी।